पुणे शहर से मेरी कुछ अलग ही वाबस्तगी है। वैसे मेरी पैदाइश तो कश्मीर की है, पर मेरी पढ़ाई पुणे में हुई है और मेरी शादी भी यहीं हुई है। तो कहीं ना कहीं जिस तरह कश्मीर मेरा घर है, उसी तरह मैं पुणे को भी अपना घर ही मानती हूँ। तो इस शहर के नाम मेरी एक कविता, इस शहर को मेरा सलाम। पुणे, ये तुम्हारे नाम। पुणे, क्या तुम्हारी उम्र कभी बढ़ती भी है? अनगिनत कॉलेजेस के बाहर देखो, चाय के कट्टे पर बैठे बतियाते लोगों को देखो, ट्रैफिक सिग्नल को नज़रअंदाज करते हुए जवान मोटरसाइकिल्स के झुंड को देखो, तो शहर की उम्र बस वही लगती है जितनी हमारी थी जब हम मिले थे उल्फतों वाली। तो बताओ ना पुणे, तुम्हारी उम्र है कितनी? या फिर बारिशों में भीगते हुए सिंहगढ़ को देखो, पिघलते हुए कोहरे को इतनी बेसब्री से हटाकर ये पुणे को देखता है जैसे कोई शर्माती हुई दुल्हन का घूंघट खोले। या फिर यूनिवर्सिटी में पत्तों पर उड़ेला हुआ ताज़ा हरा रंग देखो तो लगता है कि ये शहर अभी अभी जवान हुआ है। तो क्या इस शहर की उम्र उतनी ही है जितनी हमारी थी जब हम भीगे थे फुरकतों वाली? बोलो ना पुणे, तुम्हारी उम्र है कितनी? या फिर पुराने पेठ की गलियों से गुजरो तो गजरे की खुशबू में महकती हुई सदियां यहाँ ठहरी हुई नजर आती हैं। सुस्ता के अंगड़ाई लेता हुआ वक्त यहाँ देर से दुकान खोलकर बात करता है। लाल महल से शनिवार वाड़ा तक चलो तो इतिहास की सदाएं आज भी सुनाई देती है। बाल गंधर्व से सवाई गंधर्व तक सातों सुर सर चढ़कर बोलते हैं। तो क्या इस शहर की उम्र उतनी ही होगी जितनी हमारी थी जब हम मुड़े थे फुरकतों वाली? कुछ हिसाब नहीं लगता, क्योंकि बहाव और ठहराव को यूं साथ हम कदम चलते मैंने कहीं और नहीं देखा। तो बताओ पुणे, तुम्हारी उम्र है कितनी? बताओ तो, कितनी उम्र है तुम्हारी?